أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير سورة آل عمران آیت نمبر 187 188 190 اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں یہودیوں کی جانب سے ان کی کتابوں میں موجود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تذکرے کو چھپانے کا ذکر فرمایا ہے کہ وہ لوگ نبی کا جو ذکر ان کی کتابوں میں تھا اس کو چھپایا کرتے تھے اپنی قوم کو بتاتے نہیں تھے تو اس کا علم کو چھپانے کا انجام کیا ہوتا ہے اس کے بعد دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کا ذکر فرمایا جو کوئی کام کرتے ہیں تو بہت اتراتے ہیں اور بعض مرتبہ کوئی کام نہ کرتے ہوئے بھی اس کام کا سہرا اپنے سر ڈال کر تعریف کروانا چاہتے ہیں تو ان کا بھی انجام کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسری آیت میں اس کا ذکر فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ اور یاد کرو اس وقت کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب سے یہ عہد لیا کہ تم اسے سب لوگوں سے ضرور بیان کرو گے ولا تکتمونا اور اسے ہرگز نہیں چھپاؤ گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل کتاب سے یہ عہد لیا تھا اس بات کی انہیں تاکید فرمائی تھی کہ آپ کی کتاب میں تورات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے متعلق ان کی صفات کے بارے میں جو بھی ذکر ہے قرآن مجید آخری کتاب کے نزول کے بارے میں جو ذکر ہے یہ سب چیزیں آپ لوگوں کے سامنے واضح کرو گے بیان کرو گے اور اسے کبھی نہیں چھپاؤ گے فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ تو انہوں نے اس پیغام کو اس وعدے کو اپنے پیٹ کے پیچھے چھوڑ دیا مطلب یہ کہ اس کا کوئی اہتمام نہیں کیا اور اس عہد کا وہ انکار کرنے لگ گئے اس عہد کے حساب سے عمل کرنا انہوں نے چھوڑ دیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ذکر ان کی کتابوں میں تھا اس کو انہوں نے چھپا لیا جب کبھی آخری نبی کی نبوت کا اور ان کی بعثت کا ذکر آتا تو وہ انجان بن جایا کرتے تھے ان سے جب پوچھا جاتا تھا اس بارے میں کہ آپ کی کتاب میں اس کا کوئی ذکر ہے تو وہ یا تو خاموش ہوتے تھے یا انکار کر دیتے تھے حالانکہ انہیں پتا تھا کہ ہماری کتاب میں اس کا ذکر ہے
लेकिन परेशानी इस बात की थी कि वो रहे यहूदी और आखिरी नबी थे अरबी, लिहाजा उन यहूदियों को तकलीफ ये थी कि आखिरी नबी अल्लाह तबारक व ताला ने मबूस फरमाया तो किसी अरब से क्यों मबूस फरमाया, हम में से क्यों नहीं मबूस फरमाया। वो आखिरी नबी अगर हम में से होता जैसे अभी तक के अंबिया अलैहिमुस्सलाम बनू इसराइल में से आते रहे, तो ऐसे ही ये नबी भी अगर बनू इसराइल से आते तो ज़्यादा बेहतर होता। बस यही वो तासुब था जिसने उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने से रोक दिया। इससे समझ में आता है कि अरबों से जो नफ़रत का शोशा है वो यहूदियों की तरफ से पूरी दुनिया में आम किया हुआ है। अरबों को तकलीफ़ इस बात से थी कि नबी यहाँ से क्यों आया, क़ुरान मजीद अरबी ज़ुबान में क्यों नाजिल हुआ, क्या हमारी ज़ुबान नहीं थी, क्या हमारी कौम नहीं थी, हमारे अफराद नहीं थे। तो वो नबी पर ईमान भी नहीं ला सके और अपनी किताब से वफादारी भी नहीं कर सके। उनकी किताब पर भी उनका ईमान सही तरह से नहीं रहा। वश्तरौ बिही समनन कलीला, और उसके ज़रिए उन्होंने मामूली कीमत खरीद लिया। यानि मामूली कीमत का मतलब यह हुआ कि दुनियावी मफादात के मद्देनज़र उन्होंने दीन को छोड़ दिया। दुनियावी मफादात के मद्देनज़र उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने से इनकार कर दिया। दुनियावी मफादात के पेश नज़र उन्होंने अपनी किताब का पैगाम लोगों के सामने वाज़ह नहीं किया। हालांकि तौरात भी अल्लाह तबारक व ताला की किताब है, इंजील भी अल्लाह तबारक व ताला की नाजिल करदा किताब है, क़ुरान मजीद भी अल्लाह तबारक व ताला की नाजिल करदा किताब है। तो अगर कोई तौरात को मान लेता है तो वह इंजील को क्यों नहीं मानता, क्योंकि जब तौरात अल्लाह की है तो इंजील भी अल्लाह की है, तो तौरात को मानने वाला इंजील को क्यों नहीं मानता। तौरात नाजिल होने वाले जिस नबी पर तौरात नाजिल हुई है उसे अगर मानता है तो जिस नबी पर इंजील नाजिल हुई उसे क्यों नहीं मानता, और फिर आखिर में जिस नबी पर कुरान मजीद नाजिल हुआ उसे क्यों नहीं मानता, कुरान को क्यों नहीं मानता, कुरान भी तो उसी ने नाजिल किया है जिसने तौरात नाजिल किया। तो साबिका किताब वालों को अपने से पहले के अंबिया पहले की किताबों पर भी ईमान लाने का हुक्म रहा और अपने बाद वालों पर भी। क़ुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने बाद के नबी का तो कोई ज़िक्र नहीं किया है, क्योंकि अब क़यामत तक कोई नबी आने वाला नहीं है, यही आखिरी नबी हैं। अलबत्ता अपने से पहले जो नबी थे, जो अंबिया गुज़र चुके हैं, उन अंबिया में से कई के नाम के साथ ज़िक्र फरमाया है, उनके वाक़ियात बयान फरमाए हैं। और क़ुरान पर ईमान लाने वाला तौरात पर भी ईमान रखता है, इंजील पर भी ईमान रखता है, ज़बूर पर भी ईमान रखता है, आसमानी जितनी किताबें हैं सब पर ईमान रखता है, सबको मानता है कि वो अल्लाह ने नाजिल फरमाया था। और साथ में जिस पर ये किताब कुरान मजीद नाजिल हुई है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन पर ईमान लाने के साथ साथ वो साबिका अंबिया पर भी ईमान रखता है। मुसलमान कभी मूसा अलैहिस्सलाम का इनकार नहीं करता, मुसलमान कभी ईसा अलैहिस्सलाम का इनकार नहीं करता, मुसलमान कभी मरियम अलैहिस्सलाम का इनकार नहीं करते। जब मुसलमान इन लोगों का इनकार नहीं करते तो इन लोगों को मानने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार क्यों करें। इसका मतलब ये है कि जो शख्स का सही ईमान या जिस शख्स का ईमान कुरान मजीद पर सही तरीके से है वो दूसरी किताबों को भी मानता है।
और जिस शख्स का ईमान अपनी ही किताब तौरात पर नहीं है वो दूसरी किताबों को भी नहीं मानता, यानी उसका अपनी किताब पर भी सही ईमान नहीं, उसका अपने नबी पर भी सही ईमान नहीं, इसीलिए वो दूसरे अंबिया और दूसरी किताबों को नहीं मानता है। फबी इसमा यश्तरून, फिर अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं ये कितना बुरा सौदा है, कितना बुरा सौदा है, दुनिया की खातिर उन्होंने दीन को छोड़ा, दुनिया की खातिर उन्होंने हक को छुपा दिया। किताबों में, आसमानी किताबों में, अल्लाह के पैगामात में जिस चीज़ का भी जिक्र हो वो लोगों के सामने बयान करना ज़रूरी है। यहूदियों ने तौरात का इल्म छुपाया था अपने लोगों से, अपने लोगों को नहीं बताया, कहीं ऐसा ना हो कि ये सुनने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने लगें। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन सुइल अन इल्मिन फकतमहु उल्जिम बिलजाम मिन नार, जिस शख्स से किसी इल्म के बारे में पूछा जाए और उसे वो छुपाने लगे तो उसे जहन्नम की आग की लगाम उसके मुंह में लगाई जाएगी। तो इल्म को छुपाना ये बहुत बड़ी सजा है। हो सकता है कोई इंसान किसी वक्त में कोई बात ना कहे, किसी वक्त में किसी बात का ना कहना ये इल्म को छुपाना नहीं हुआ, लेकिन किसी मसले को अपनी कौम से छुपा देना मुकम्मल, उन्हें ना बताना, उन्हें इसके बारे में खबर ही ना करना, यहाँ तक कि पूरी की पूरी कौम में किसी को भी उसका इल्म ना हो, तो ये है इल्म को छुपाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को भी इससे मना फरमाया है, इसीलिए आपने कहा बल्लिगु अन्नी वलो आया, मैं जो भी आपको बताऊं मेरी बातें आप बराबर लोगों तक पहुंचाते रहो, एक बात भी आपको पता है आप पहुंचाओ, अपने बाद वालों तक पहुंचाते रहो ताकि ये सिलसिला चलता रहे, कहीं बीच में मुनक़त न हो जाए। हमें अगर मालूम है हम अपने बाद वालों को नहीं बताएंगे तो इसका मतलब ये हुआ हो सकता है बाद वालों तक वो इल्म ना पहुँचे, हमारे मरने के साथ साथ हमारा इल्म ख़त्म हो जाए, बाद वाले के पास इल्म नहीं पहुँचा तो वो नाक़िस इल्म रह जाएगा, फिर वो आगे मुकम्मल इल्म बाकी नहीं रह पाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह निज़ाम बना दिया कि हर इंसान, हर मुसलमान को अपना इल्म लोगों तक पहुंचाते रहना है ताकि मेरी ज़िंदगी, मेरी सुन्नत, मेरी शरीयत, मेरा तरीक़ा, ये सारी चीज़ें, ज़िंदगी के तमाम आमाल लोगों तक पहुंचते रहें। अब नमाज़ों के सिलसिले में हम देखते हैं जब हम फ़र्ज़ नमाज़ें पढ़ते हैं, हमारी कौम में कितने ऐसे अफराद हैं सारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, जब हम एक सजदा करके उठते हैं दूसरा सजदा करने से पहले जब बैठते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है वहाँ आपको रब्बिग़फ़िरली पढ़ना है। बाहर निकल कर आप देखें लाखों मुसलमान ऐसे हैं जिन्हें ये मालूम ही नहीं है, पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है, उम्रें ख़त्म हो जाती हैं, 100 साल की उम्र में वो इंतकाल भी उसका हो जाता है और 70 साल तक उलमा उनके राबते में हैं, इमामों के पीछे उन्होंने नमाज पढ़ी, दुआत उनके सामने आते जाते रहे, मगर कभी ज़िंदगी में उन्होंने ये नहीं बताया कि दो सजदे के दरमियान एक दुआ होती है पढ़ने की जिसको रब्बिग़फ़िरली कहा जाता है। ये इल्म को छुपाना है, ये इल्म को छुपाना है। अपनी कौम को अगर नबी की सुन्नत हम नहीं बताएंगे ये समझ कर के हमारे इमाम ने नहीं बताया, हमारे पीर ने नहीं बताया, हमारे फना वली ने नहीं बताया, वली के पीर के न बताने के बहाने से
नबी की बात को छुपा देना, सौ सौ साल तक के मुसलमानों को मरने तक भी जिंदगी में एक मर्तबा भी उनके कानों से ये बात न टकराना, ये इल्म को छुपाना है। इसीलिए जब ये किसी और जगह जाते हैं, किसी ऐसी जगह पर जाकर नमाज पढ़ते हैं जहां दो सजदों के दरमियान थोड़ा सा इमाम साहब बैठते हैं, इंतज़ार करते हैं और फिर दूसरा सजदा करते हैं, तो पीछे वाले परेशान हो जाते हैं कि एक सजदा किया, पीछे वाले फौरन दूसरे सजदे में चले जाते हैं, पता चला इमाम साहब तो अभी बैठे हुए हैं। क्यों बैठे हैं इमाम साहब? इमाम साहब तो दुआ पढ़ रहे हैं, इन्हें नहीं पता है कुछ। मगरिब की नमाज के सिलसिले में जब मगरिब की अजान हो जाती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सही बुखारी की रिवायत है, आपने दो रकात नमाज पढ़ने की तालीम दी और फिर आपने कहा कि जिसे पढ़ना है पढ़े, जिसे पढ़ना है ना पढ़े। पढ़ना है आपको पढ़े, जिसे ना पढ़ना है ना पढ़े, कोई मसला नहीं है, लेकिन कम से कम कौम को इस बात का इल्म तो होना चाहिए कि हम किसी मस्जिद में दाखिल हो रहे हैं, मगरिब की अजान हो गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम था, किसी को पढ़ना है तो वो पढ़े, किसी को ना पढ़ना है ना पढ़े। मतलब ये हुआ कि अगर 20 अफराद मौजूद हैं मस्जिद में, दो तीन भी अगर पढ़ना चाहते हैं तो वो पढ़ सकते हैं, तमाम मुसल्लियों को उनका इंतज़ार करना होगा, इमाम साहब को भी उनका इंतज़ार करना होगा। लेकिन आज दुनिया में लाखों ऐसी मस्जिदें हैं जहां दाखिल होने के बाद आपको ये अंदाज़ा होगा कि यहां के इमाम से लेकर आखिरी सीढ़ी तक के मुसल्लियान में से एक आदमी को भी ये मसला नहीं पता है। मुसल्ले से लेकर बाहर की सीढ़ी तक जितने लोग हैं, किसी को भी नहीं पता है कि मगरिब की अजान के बाद भी कोई दो रकात नफिल होती है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसका एहतमाम करते थे। अगर कभी उस जगह जाकर आप दो रकात नमाज पढ़ लो तो हो सकता है आपकी पिटाई भी हो जाए, हो सकता है लोग आपको गुस्सा करने लगें, ये क्या तमाशा कर रखा है, हमारी मस्जिद में आके नबी की सुन्नत पर अमल करने लग गए, हमारी मस्जिद में आके नबी की सुन्नत दिखाते हो तुम, ये इमामों की मस्जिद है। ये इल्म को छुपाना है, कम से कम कौम को ये इल्म तो दो कि अगर कोई शख्स ये अमल कर रहा है तो आपकी कौम को वो बुरा ना लगे, उसे नया ना लगे, उसे लगे कि ठीक है ये सुन्नत है, वो अमल कर रहे हैं, हम उस पर अमल नहीं कर रहे हैं। नबी ने कहा जो पढ़ना है वो पढ़े, जो नहीं पढ़ना है ना पढ़े। तो आदमी को तारुफ तो होगा, ऐसी चीज़ों से आदमी को इनकार तो नहीं होगा, क्योंकि जब आदमी किसी चीज़ को नहीं जानता है तो ऐसी सूरत में उसका इनकार भी करता है, उसकी मुखालफत भी करता है। हमने भी देखा जिंदगी के एक बड़े मरहले तक हमें भी ये मसाइल नहीं पता थे, हालांकि हमें सिखाने वाले, हमारी तरबियत करने वाले ऐसे उलमा थे जो बुखारी कई मरतबा पढ़ चुके हैं, मुस्लिम पढ़ चुके हैं, कई मदरसों में पढ़ा भी चुके थे, लेकिन कभी ज़िंदगी में उन्होंने ये मसाइल हमें नहीं बताए, इन सारी चीज़ों को छुपा दिया। तो आज भी मुसलमान नबी की सुन्नत, नबी की शरीयत को छुपाने का बहुत बड़ा काम कर रही है। कई ऐसी हदीसें हैं जो पूरे जिंदगी भर में वो अपनी कौम को एक मर्तबा भी नहीं बताते, अपनी मस्जिद में एक मर्तबा भी उस पर अमल करके नहीं दिखाते, या कम से कम तारुफ भी नहीं करते। अल्लाह तबारक व ताला ने यहूदियों का जो जिक्र फरमाया है कि हमने उनसे कहा था, उनसे अहद लिया था कि तुम्हारी किताब में जो चीज़ें हैं उसे न छुपाना, इसे बयान करते रहना, उन्होंने छुपा दिया दुनिया के लोगों को देखकर, अपनी कौम को देखकर, दुनियावी मफादात की खातिर। अल्लाह ने फरमाया फबी समा यश्तरून, ये कैसे घर कैसे सौदा कर रहे हैं ये लोग, दुनिया की खातिर दीन को छोड़ रहे हैं, ये कितना बुरा घाटा है, कितना बुरा सौदा है। तो ऐसे ही ये मुसलमानों को भी तंबीह है, जो चीज़ यहूदियों से
यहूदियों से खिताब किया गया था, यहूदियों को जिस चीज़ से मना किया गया था, ये पूरा कुरान सारी उम्मत के लिए है, सबके लिए नसीहत है। अगर मुसलमानों में भी कोई ऐसा काम कर रहा है तो ये भी उनके लिए एक बुरी खबर है। لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب। जो लोग अपने करतूतों पर खुश हैं और चाहते हैं कि जो उन्होंने नहीं किया उस पर भी उनकी तारीफें की जाएं, आप उन्हें अजाब से छुटकारे में न समझिए। जो अपने करतूतों पर खुश हैं, अपने कामों में खुश हैं, और फिर जो काम कभी वो खुद करते नहीं हैं, वो चाहते हैं कि उन कामों में उनकी तारीफ होती रहे। बाज़ मर्तबा इंसान होता है ऐसा, अपने बड़े के पास काम दूसरों ने किया, अपनी शक्ल सामने पेश कर देते हैं ताकि तारीफ इसकी हो। इसको कभी कहते हैं उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखा देना। काम किसी और का होता है, आखिर में जाके थोड़ा सा मिल ले जाते हैं और सामने वाले को ये बता देते हैं कि ये सारा काम तो मैंने ही किया है, और फिर उन्हीं की तारीफ होने लगती है। जो काम आपने किया नहीं है, सामने वाले को ये बावर कराना कि ये काम मैंने किया है, तारीफ इस काम पर मेरी हो, तो ये तो धोखा है। फला तहसबन्नहुम बिमफाजति मिनल अज़ाब। आप ऐसे लोगों को के बारे में ये न समझो कि इनको जहन्नम से छुटकारा मिलने वाला है, ये जहन्नम से बचने वाले लोग नहीं है। यानी इसका मतलब यह हुआ कि झूठी तारीफें करवाना ये इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बाद मर्तबा यहूदियों से कोई बात पूछते थे मदीना मुनव्वरा के अंदर, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौरात नहीं पढ़ी थी, आपको तो अरबी भी नहीं आती थी, तो तौरात कहाँ से आएगी? आपने ना कुछ पढ़ा था ना कुछ लिखा था। कभी अगर इस्लाम में जो अहकामात हैं उनसे मुतालिक यहूदियों से पूछना होता, मालूम करना होता कि पहले की किताबों में इस सिलसिले में क्या लिखा हुआ है, तो कभी उनसे पूछ लेते थे यहूदियों से, तो वो लोग झूठ बोल के अलग जवाब देते थे, झूठ बोल देते थे, कुछ अलग जवाब देते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनकर चले जाते थे, क्योंकि आपको तो अभी उससे मतलब नहीं था, इसमें क्या लिखा है, इसका पैगाम क्या है। आपके पास कुरान मजीद आ गया, अब सिर्फ कुरान के हिसाब से लोगों को बताना है। लेकिन यहूदी ये सोचकर खुश होते थे, देखो मोहम्मद हमारे पास आए थे और हमने उनको झूठ बोलकर खामोश करा दिया। आपस में एक दूसरे से कहते हुए खुशी मनाते थे, और इधर ये समझाते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि देखिए हमने आपको बराबर जवाब दिया है, आपने सवाल किया हमने जवाब दिया। लेकिन बाद में लोगों से कहते थे कि हमने जो जवाब दिया है झूठा बोला है, वो जवाब अलग है, हमने ही अलग कह दिया। तो इस तरह से सामने वालों को ये बताना कि आपने जो काम हमें दिया था हमने वो जवाब दिया, वो काम किया, जैसा आपने पूछा था हमने वैसा बता दिया, हालांकि वैसा उन्होंने नहीं बताया होता था, तो इधर खुशी का इजहार करते थे और गोया उधर धोखा देते थे, उधर धोखा देते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने यह आयत नाजिल फरमाई, जो लोग वो काम नहीं करते हैं जो काम उन्हें करना चाहिए, लेकिन सामने वालों से तारीफ ये करवाते हैं कि देखिए हमने आपका काम कर दिया है, तो ऐसे लोगों को आप जहन्नम से आज़ाद मत समझो, इन्हें जहन्नम से छुटकारा मिलने वाला नहीं है। इसी तरह बाज़ मर्तबा मुनाफिकीन को जब जंग में शिरकत के लिए बुलाया जाता था तो वो लोग हेले बहाने करने लगते, बीमारी का बहाना, कोई और बहाना करते और शहरों में रह जाते, जंग के मैदान की तरफ नहीं आते। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह याबी के साथ वापस आ जाते थे, तो फिर आने के बाद मदीने में
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करते, उनकी जंगों की तारीफ़ करते और फिर अफसोस का इजहार करते कि हम इससे महरूम रहे, हम नहीं आ सके, हमारी बहुत चाहत थी मगर ये बीमारी थी, ये फना परेशानी थी। अल्लाह तबारक व तआला ने उसका भी इशारा कर दिया है इस आयत के ज़रिए कि यहाँ ये लोग तो चाहते नहीं थे, लेकिन अब यहाँ बता करके मैं भी चाहता था कि आपके साथ जंग में शरीक रहूँ, मैं भी कुर्बानी दूँ, मगर मौका नहीं मिला, ऐसा हो गया। ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में रहमदिली का मुजाहरा करें, कहा कि हाँ वाकई ये इंसान मुखलिस है, ये इंसान हकीकत में हमारे साथ जंग में शरीक होना चाहता था, हालांकि नहीं हुआ। बाज़ मरतबा इंसान भी ऐसा करता है, नहीं मुझे नहीं पता था कि आप इतने परेशान थे, मुझे मालूम होता तो मैं बड़ी मदद करता आपकी, मुझे अगर इतला मिल जाती तो मैं आपकी बहुत मदद करता था, अफसोस कि मुझे आपके बारे में पता नहीं चल सका, देर हो गई अब। हालांकि उसके दिल में ऐसा नहीं था, बस सिर्फ तारीफ करवाना ताकि वो आदमी बोल सके कि फना भी बहुत मेरी मदद करने वाला था, लेकिन बेचारे को पता ही नहीं चला। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं ऐसा ना करें, जो काम आप करना नहीं चाहते, जो आप किए नहीं हैं, उस काम को खामखा अपने सर पर डालकर तारीफ करवाना चाहते हो आपने। फला तहसबन्नहुम बिमफाज़तिम मिनल अज़ाब वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हमें इस तरह की झूठी तारीफ़ों से और इल्म को छुपाने से, हक को छुपाने से महफूज फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।